गाइस तो मैं सवेरे-सवेरे नाश्ता कर रही थी, मैं थोड़ा बाहर आई निकल के तो मुझे रोने की चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी कहीं से। हे गाइस तो ये कल रात को बारिश हुई और बारिश से इस तरह से तबाही हो गई, लेकिन यहीं से आवाज़ आ रही है मुझे। ठीक है, मैं जाके देख रही हूँ कहाँ से कौन ये चिल्ला रहा है, छोटे बच्चे की आ रही है जैसे। हे गाइस सफ़ेद-सफ़ेद दिख तो रहा है, क्लियर तो नहीं दिख रहा है। ओह माय गॉड! ये तो बकरी है, बकरी का बच्चा है। एक न्यू बॉर्न बेबी फिर से हो गया। भाई तो अब 2 हो गए हमारे पास। हे गाइस तो इतनी देर से चिल्ला रहे हैं ना, इतनी ज़ोर-ज़ोर से, मैं डर गई थी। मैंने कहा कल रात को उधर वैसे ही बहुत ज़्यादा नदी आई, कोई दब तो नहीं गया, भूत-भात तो नहीं चिल्ला रहे हैं, मैं तो डर ही गई थी। गाइस मैं और मोगली ढूँढते-ढूँढते यहाँ तक पहुँचे तो देखा तो यहाँ पर इसका बच्चा हो रखा है। गाइस दूर से देखने की कोशिश की थी मैंने, लेकिन पत्थर भी सफ़ेद है, ये बकरी भी सफ़ेद है, इस वज़ह से क्लियर नहीं दिख पाया। और सुनाई यहाँ पर क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा आ रहा है, इस वज़ह से सुनाई तो क्लियर नहीं दे रहा था। लेकिन पास आके देखा तो यहाँ तो मैं क्या ही कहूँ, अब वीडियो में देख लो आप सभी। अरे यार मुझे पहले से पता होता कि यहाँ पर ये बच्चा हो रखा है तो मैं कुछ लेके आती, लेकिन मुझे अपनी जैकेट हटानी पड़ी। चलो इसी में लेके जाती हूँ।